बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स सफ्यूज़ बाय सना यासर, उसका एक बहुत ही हिट कोट हमारे पास इन स्टॉक आ गया है। थोड़ा सा लेट हो गया है वो इस वजह से कि इसमें डिजिटल प्रिंट भी इन्वॉल्व था और उसके बाद फिर हैंडमेड का काम भी इन्वॉल्व था, जिस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया। मगर माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत कॉपी इसकी बनी है। मास्टर किंग कॉपी, ये इसकी मॉडल पिक्चर है, इसका इनले कार्ड है, मेadows इसका कोट का नेम है। एंड ये जो इसकी प्राइस थी वो तकरीबन 20,000 के करीब थी अनस्टिच की, और ये 25,000 तक भी सेल हुआ है हिट कोड होने की वजह से। आया मैं आपको इसके रिव्यू दूँ। बहुत ही मुनासिब प्राइस में आपको 3 पीस ऑफ़र कर रहे हैं इसकी मास्टर किंग कॉपी। अच्छा जी, प्योर ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे डिजिटल प्रिंट इसकी फ्रंट साइड, एंड उसके बाद इसके ऊपर एम्बेलिशमेंट का काम हुआ। ये देखें, ये इसकी डिजिटल प्रिंट फ्रंट साइड, और उसके बाद इस पर ये सारा एम्बेलिशमेंट का काम आप देख सकते हैं जैसे ओरिजिनल में था, बहुत खूबसूरत और सेम कलर स्कीम्स के साथ। ये देखें, ये देखें। और ये इसका एक डिजिटल प्रिंट का मैं आपको बैक साइड में दिखाऊंगा। अच्छा जी, ये इसका मोर देन 1 यार्ड के करीब इसकी फ्रंट साइड, देन इसका एम्बेलिश्ड नेकलाइन, हैंड एम्बेलिश्ड नेकलाइन, ये भी ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे, इस पर भी सारी खूबसूरत हैंड एम्बेलिशमेंट का काम है। ये आ गई इसकी नेकलाइन। देन आ जाए इसके फ्रंट साइड के दामन बॉर्डर पे, टिश्यू ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे इसके फ्रंट साइड का दामन बॉर्डर, उस पर भी सारी एम्बेलिशमेंट का काम है जैसे ओरिजिनल में था। ये देखिए, सीक्वेंस का एंड एम्बेलिशमेंट का काम है तिल्ले का। ये इसके फ्रंट साइड का दामन पैच। देन आ जाए इसके बैक साइड एंड स्लीव्स। बैक साइड एंड स्लीव्स का पीस कट्ठा है, एंड दैट इज़ दिस डिजिटल प्रिंट ऑन ऑर्गेन्जा। और इसके ऊपर ये कढ़ाई भी आप देख सकते हैं, स्प्रे है इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी का, एंड ये है इसका प्रिंट। कलर है जी इसका लेमन सा कलर है, लेमन ग्रीन सा कलर है इसका। अच्छा जी, बैक साइड का और उसका पीस कट्ठा है स्लीव्स का, ठीक है। फिर ये स्लीव्स के एंड बैक साइड का जो दामन पैच है, ये गज गज के 2 पीस है। इसके ऊपर भी सीक्वेंस का और चांदी तिल्ले का काम है, बहुत ही खूबसूरत और नीट किस्म का। देन आ जाते हैं व्यूअर्स, इसका जो दुपट्टा है उसमें हमने आपकी एक बॉदरेशन कम कर दी है, बल्कि ख़त्म कर दिया। इसका दुपट्टा हमने रेडी टू वेयर करवा दिया। दुपट्टे के ऊपर पल्लू वगैरह थे, 4 साइड पट्टियाँ थी, और गेंजा का दुपट्टा इसका। ये देखें दुपट्टा इसका एप्लिक और रेडी टू वेयर करवा दिया इसका। आपको इसका जो दुपट्टा है वो रेडी टू वेयर मिलेगा। ये इसके बोथ साइड्स इस पर पल्लू अटैच्ड है, और आपका ये 500-700 रुपये का ख़र्चा भी बचेगा ये। अच्छा जी, दुपट्टे के बाद इसके साथ प्योर स्लब रॉ सिल्क का ट्राउज़र, जो कि दुपट्टे के साथ, दुपट्टे के कलर के साथ मैच्ड है, सॉलिड डाइड है। और ये इसके ट्राउज़र के बंचेस बोथ एंड दिस इज़ द फाइनल पिक्चर ऑफ दिस ब्यूटीफुल प्रोडक्ट। ओरिजिनल में भी ये ट्राउज़र जो है वो दुपट्टे के साथ मैच है। कंप्लीट 3 पीस। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, एंड रीसेलर्स एंड बल्क बायर्स आर हाईली वेलकम। थैंक यू। एंड उसके बाद इसके ऊपर एम्बेलिशमेंट का काम हुआ। ये देखें, ये इसकी डिजिटल प्रिंट फ्रंट साइड, और उसके बाद इस पर ये सारा एम्बेलिशमेंट का काम आप देख सकते हैं जैसे ओरिजिनल में था, बहुत खूबसूरत और सेम कलर स्कीम्स के साथ। ये देखें, ये देखें। और ये इसका एक डिजिटल प्रिंट का मैं आपको बैक साइड में दिखाऊंगा। अच्छा जी, ये इसका मोर देन 1 यार्ड के करीब इसकी फ्रंट साइड, देन इसका एम्बेलिश्ड नेकलाइन, हैंड एम्बेलिश्ड नेकलाइन, ये भी ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे, इस पर भी सारी
खूबसूरत हैंड एम्बेलिशमेंट का काम है। ये आ गई इसकी नेक लाइन। देन आ जाए इसके फ्रंट साइड के दामन बॉर्डर पे। टिश्यू ऑर्गेन्जा फैब्रिक पे इसके फ्रंट साइड का दामन बॉर्डर, उस पर भी सारी एम्बेलिशमेंट का काम है जैसे ओरिजिनल में था। ये देखिए सीक्वेंस का एंड एम्बेलिशमेंट का काम है तिल्ले का। ये इसके फ्रंट साइड का दामन पैच। देन आ जाए इसके बैक साइड एंड स्लीव्स। बैक साइड एंड स्लीव्स का पीस कट है एंड दैट इज़ दिस डिजिटल प्रिंट ऑन ऑर्गेन्जा। और इसके ऊपर ये कढ़ाई भी आप देख सकते हैं, स्प्रे है इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी का। एंड ये है इसका प्रिंट। कलर है जी इसका लेमन सा कलर है, लेमन ग्रीन सा कलर है इसका। अच्छा जी, बैक साइड का और उसका पीस कट है स्लीव्स का, ठीक है। फिर ये स्लीव्स के एंड बैक साइड का जो दामन पैच है, ये गज गज के 2 पीस है। इसके ऊपर भी सीक्वेंस का और चांदी तिल्ले का काम है, बहुत ही खूबसूरत और नीट किस्म का। देन आ जाते हैं व्यूअर्स, इसका जो दुपट्टा है उसमें हमने आपकी एक बॉदरेशन कम कर दी है, बल्कि ख़त्म कर दिया। इसका दुपट्टा हमने रेडी टू वेयर करवा दिया। दुपट्टे के ऊपर पल्लू वगैरह थे, 4 साइड पट्टियाँ थी और गेंजा का दुपट्टा इसका। ये देखें दुपट्टा इसका एप्लिक और रेडी टू वेयर करवा दिया इसका। आपको इसका जो दुपट्टा है वो रेडी टू वेयर मिलेगा। ये इसके बोथ साइड्स इस पर पल्लू अटैच्ड है और आपका ये 500-700 रुपये का ख़र्चा भी बचेगा ये। अच्छा जी, दुपट्टे के बाद इसके साथ प्योर स्लब रॉ सिल्क का ट्राउज़र, जो कि दुपट्टे के साथ, दुपट्टे के कलर के साथ मैच्ड है, सॉलिड डाइड है। और ये इसके ट्राउज़र के